क्या मैं अकेली हूं जिसे नहीं पता था कि पान का पत्ता खांसी और कफ के लिए इतना जबरदस्त है? दोस्तों, अगर आपको खांसी और कफ की प्रॉब्लम है, तो पान का पत्ता आपके लिए किसी जादू से कम नहीं। बस इन पत्तों को पानी में उबाल लो और ये पानी पी लो। कमाल देखो, कफ गायब, खांसी दूर। पान का पत्ता एंटीऑक्सीडेंट से भरा है, जो आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। क्या आपने ये ट्राई किया है? तो अगली बार जब खांसी या कफ हो, घर में आसानी से मिलने वाले पान के पत्ते का इस्तेमाल करो। ये आसान, सस्ता और नेचुरल तरीका है। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। हमें कमेंट्स में बताओ पान के पत्ते के इस्तेमाल का आपका एक्सपीरियंस।